आज हम एक नासिका से कपालभाति करेंगे अपने अंगूठे से। दाहिनी नासिका को बंद करें, बाईं नासिका से सांस लें और फोर्सफुली पेट को अंदर खींचते हुए सांस को बाहर फेंकें। ऐसा आप 10 से 20 बार एक साइड से करें और दूसरी नासिका से भी करें। ये प्रेग्नेंट लेडीज न करें और जो लेडीज पीरियड्स में हैं और जो हाई बीपी के पेशेंट है वो भी बिल्कुल ना करें। ये शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, ब्रेन और नर्वस सिस्टम को ऊर्जा देता है। इसको आप डेली भी कर सकते हैं, खाली पेट करेंगे तो ये ज़्यादा फायदेमंद है।